सुबह सुबह कोल्ड या कफ हो रहा है, एक सिंपल आयुर्वेदिक लीफ आपको इंस्टेंटली रिलीफ दे सकती है। रोज सुबह 4 से 5 पत्ते तुलसी के चबाओ बिना किसी प्रिपरेशन के। तुलसी के नेचुरल एंटीवायरल और एंटी इन्फ्लेमेटरी कंपाउंड्स कोल्ड कफ के सिम्टम्स को सूद करते हैं। रेगुलर तुलसी चबाने से इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होती है और इन्फेक्शन से भी बचते हैं। एम्प्टी स्टमक सुबह सबसे पहले 4 से 5 फ्रेश पत्ते तुलसी के खाओ। ये प्रैक्टिस सेंचुरी से कोल्ड रिलीफ के लिए यूज होती है। अगर सोर थ्रोट हो, तुलसी लीव्स को हल्के गर्म पानी में बॉईल करके टी भी बना सकते हो। डेली तुलसी रूटीन आपको नेचुरली प्रोटेक्ट कर सकती है। और ऐसे सिंपल टिप्स के लिए चैनल को फॉलो करो। स्टे हेल्दी विद कमल। थैंक यू।